Hi and welcome to Get Your Restaurant official YouTube channel or the Facebook group wherever you are watching this video. And welcome to my GYR planet. GYR stands for Get Your Restaurant. This is ये ऐसी जगह है जहाँ पे मैं आपको मेरे experiences share करता हूँ about building your own profitable restaurant, about building your own profitable food business. So it might be anything. It might be a takeaway counter, a QSR, a delivery kitchen, a ODP restaurant, a lounge bar, or any kind of restaurant business, any kind of food business. I give you a lot of information regarding the food business. Most of the information and most of the videos which you will be able to see are recorded for my students, are recorded for my coaching clients. I cut those, and those valuable videos are given to you bit by bit in bite size, so that you can consume it and you can learn from it. So ये video देखते रहिए, end तक ये video देखिए, end में आपके लिए एक surprise है, और enjoy कीजिए, इसमें learn कीजिए, and I hope to see your restaurant. I hope to see one day that you open your own restaurant and create a profitable, successful business. My mission is to create 10 lakh successful restaurant owners all over the world in coming 10 years. So please help me to reach my mission. Please help me to help you open your own restaurant and run it successfully and manage it successfully. Enjoy the video. Stay till the end because I have a surprise for you till the end. Can you see this screen? Three secrets of a successful restauranter. Great. Let's start. Welcome everybody to the first live question and answer session of my 5-day WhatsApp class. This is a unique way of learning about getting understanding about setting up and building a successful restaurant. And I have given one full day for one subject to be understood. So you have a lot of time. So kaisa hota hai bahut bar. अभी आज मंडे है, लॉट ऑफ पीपल आर वर्किंग फ्रॉम होम, दे हैव देयर हाउस कोर्स, मतलब घर का काम है, ये करना है, वो करना है. एंड इवन इफ वी आर ऑल इन अ लॉकडाउन, हमारी दुनिया तो चालू है, बहुत सारी चीजें हैं जो करनी पड़ती है. सो फॉर पीपल हु हैव स्टार्टेड फॉलोइंग जस्ट नाउ, एवरी मंडे एवरी मॉर्निंग आई रिलीज वन वीडियो. यू कैन वॉच द वीडियो. इट इज हार्डली 15-20-30 मिनट्स वीडियो, नॉट अ बिग वीडियो. उसके बाद एक छोटा सा होमवर्क देता हूं मैं, वही पेज पे नीचे जाके आपको टाइप करना है आपने तीन क्या चीजें सीखी है जो बहुत सारे लोगों ने आज टाइप किया है, जिनको मैं कॉन्ग्रेचुलेट करने वाला हूं. आई विल ऑलवेज कॉन्ग्रेचुलेट पीपल हु टेक एक्शन बिकॉज दोज आर द पीपल आई लव. एंड आई विल ऑलवेज कॉन्ग्रेचुलेट पीपल हु फॉलो थ्रू वॉट आई ट्राई टू टीच यू. सो इट इज वेरी इजी फॉर मी टू फिल माई व्हाट्सएप क्लास, but it is very hard for me to make people do things. Or digitally main jaake aapko pakad ke kuch kar nahi sakta hu, mera sabse bada problem hai. But anyways, welcome everybody here and let's start. So I wanted to extend this training. Aaj mujhe ye training extend karna tha aur aapko deeply aur bahut sari cheeze batani thi which a successful restaurant mentality should have, a mindset you should have. So first is, let's go for the three things. First is the winning mindset. So what is a winning mindset? What should be a person's thinking while he works towards creating his own restaurant? So first is your daily routine. Aapka daily routine kya hota hai? Your daily routine actually sets the tone for your day. I know most of you, some of you people must have, people working in corporates must have had HR programs aur usme ye sab bataya hoga. But still, from a fresh businessman's perspective, just keep your mind open and learn about this. First is the morning routine. Every day morning, start with a small exercise, maybe a brisk walk, a priming of your body and priming of your mind. Gratitude कीजिए, खुद के बारे में अच्छा सोचिए. बिकॉज आपका जो नेगेटिविज्म है वो जब तक किक इन होता है, उसके पहले अगर आप पॉजिटिव सोचने लगेंगे, वंस यू थैंक एवरीबडी फॉर वॉट यू हैव अचीव्ड टिल नाउ, एंड आई एम श्योर ईच एंड एवरी वन ऑफ यू हैज अचीव्ड सम ऑर द अदर थिंग्स. सो फोकस ऑन द पॉजिटिव थिंग्स फ्रॉम योर पास्ट, नॉट द नेगेटिव्स फ्रॉम योर पास्ट.
एंड वंस यू एक्सरसाइज थोड़ा बॉडी से पसीना निकलने लगता है और वही टाइम पे आप जब अपने बारे में अच्छा सोचते हो सो यू किक दैट दैट पावरफुल यू किक दैट पावरफुल मैकेनिज्म इन योर बॉडी विच इज अ पॉजिटिव मैकेनिज्म. सो जब भी आप खुद को थैंक्स बोलते हो कि यार अभी तक मैंने पूरे लाइफ में मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट किया, एमबीए किया, व्हाटएवर किया, मैं अच्छा जॉब कर रहा हूँ, अच्छा काम कर रहा हूँ, जो अचीवमेंट्स के ऊपर आप जो भी फोकस करते हो, इट क्रिएट्स अ सेंस ऑफ सिक्योरिटी इन यू, इट क्रिएट्स अ सेंस ऑफ कॉन्फिडेंस इन यू, एंड देन फियर और नेगेटिविटी आपके नजदीक आते नहीं है. सो फर्स्ट इज एक्सरसाइज, सेकेंड इज प्राइमिंग, प्राइमिंग योर माइंड, प्राइमिंग योर बॉडी. प्राइमिंग योर बॉडी मतलब एक्सरसाइज करना, जो भी है थोड़ा बहुत पसीना आना चाहिए डेली प्राइमिंग. अभी ये लॉकडाउन में अगर पॉसिबल नहीं होगा तो उसके बाद चालू कीजिए. एंड थर्ड एंड द मोस्ट इंपॉर्टेंट इज विनिंग सराउंडिंग ग्रुप. आज से आपने मुझे एक प्रॉमिस करना है अभी चैट विंडो में कि जितने आपके नेगेटिव फ्रेंड्स हैं और नेगेटिव पीपल हैं उन लोगों से आपने 100 कोस दूर रहना है. या फिर अगर इवन आपके घर में अगर कोई नेगेटिव है, मैं समझ सकता हूँ कभी कभी हमारे माँ बाप थोड़े बहुत हमको सेफ गार्ड करने के लिए नेगेटिव करते हैं, बेटा ये मत कर गिर जाएगा, बेटा वो मत कर गिर जाएगा, मैंने तुझे बोला था. सो आपने ये चीज जो आप अभी कर रहे हो, ये चीज के बारे में उनसे बात नहीं करनी है. गिव मी अ प्रॉमिस ऑन दैट, टाइप प्रॉमिस इन द चैट बॉक्स, PROMISE. गाइज एंड गर्ल्स, दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट थिंग विच किल्स अ पर्सन कॉन्फिडेंस. आई वुड tell you, we all are destined to be great in our lives. लेकिन ये जो छोटे छोटे चीजें जो है ये कांटे की तरह हमारे दिमाग में घुसाई जाती है, बेटा तू नहीं कर पाएगा, हमारी पूरे पुश्ते जॉब करती आ रही है, तू क्यों बिजनेस कर रहा है, उसमें फेल हो जाएगा. सी आई विल टेल यू वन थिंग, प्री पोस्ट इंडिपेंडेंस जो हमारे माँ बाप का टाइम था, हमारे दादाजी का टाइम था, वो टाइम पे इंडिया वॉज इन अ वेरी वेरी डेस्परेट स्टेज. और वो टाइम पे हर दिन का खाना जोड़ के उनको लाना पड़ता था. और अभी सिचुएशन चेंज हो गया आफ्टर 50-60-70 ईयर्स ग्लोबलाइजेशन के वजह से. द वर्ल्ड इज योर मार्केट एंड थिंग्स हैव बीन टोटली डिफरेंट. सो आई वॉन्ट यू टू प्रोमिस वन थिंग, आपका दोस्त हो, आपके भाई बहन हो, आपके बाजू में रहने वाला हो, आपके घर में आपकी बहन हो या भाई हो, आपके डैडी हो, मम्मी हो, रिलेशन वैसे ही रखना है, रिलेशन तोड़ना नहीं है. इस चीज के बारे में उनसे बात नहीं करना है. बिकॉज मैंने बहुत बार देखा है कि बचपन से ये लोग मतलब अनइंटेंशनली करते हैं, वो लोग का हमारे बारे में तो अच्छा ही बन रहता है, बट वो छोटा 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 पिन मार मार के अपना जो कॉन्फिडेंस की हवा है वो निकाल देते हैं. सो गुड, एवरीबडी प्रोमिसेज दैट. सो दिस इज योर मॉर्निंग रूटीन. सेकेंडली, यू शुड हैव अ क्लियर विजन. अभी मैं आपको ये जो 3-4 दिन का ट्रेनिंग देने वाला हूँ इसमें आपको एकदम क्लियर विजन आने वाला है कि मेरा क्या लोकेशन होना चाहिए, मेरा क्या कंसेप्ट होना चाहिए, मेरा क्या कस्टमर प्रोफाइल होना चाहिए. और आज की तारीख में मैंने आपको माइंडसेट के बारे में बोला है. सो दीज ऑल 4 थिंग्स आर लाइक फाउंडेशंस फॉर योर रेस्टोरेंट बिजनेस. सो आपको एक क्लियर विजन होना चाहिए कि बॉस मैं ये करूंगा या करूंगी, मतलब करूंगी, खत्म, आगे नहीं पीछे नहीं, आधा इधर आधा उधर. एक तो करना है तो पूरे डिसीजन के साथ कीजिए या फिर मत कीजिए. आप आधा इधर आधा उधर जाएंगे ना, मतलब दो नैया पे पैर रख के करेंगे तो आप पानी में गिर जाएंगे. सो यू शुड हैव अ क्लियर विजन. एंड थर्ड इज मैसिव एक्शन. आपको काम करना मतलब काम करना है. वैसे भी अगर आप अभी जॉब कर रहे हो या दूसरा कोई बिजनेस कर रहे हो तो आपको घर में बैठ के कोई पैसा नहीं दे रहा है, आप मेहनत कर रहे हो. मेरे हिसाब से आप अभी जितना मेहनत लगने वाला है उससे शायद ज्यादा ही मेहनत कर रहे हो. सो जब भी आप आपका खुद का बिजनेस करते हो तो उसका एडवांटेज ये है कि इनिशियली 6 महीना 1 साल आपको बहुत मेहनत करना पड़ता है, लेकिन एक बार आपका सेल्स पिकअप होने लगता है और सक्सेस आने लगता है उसके बाद आप थोड़ा सा रिलैक्स कर सकते हो एंड देन यू कैन फोकस ऑन स्केलिंग. सो मेक श्योर यू हैव दैट इन माइंड. दिस इज एज फार एज गेटिंग द विनिंग माइंडसेट इज कंसर्न. सेकेंड इज हैव द राइट स्ट्रैटेजीज. सो फॉलो मी एंड वॉट आई टीच यू टू द टी. मैं अगर आपको कोई चीज बोल रहा हूं कि ये ऐसे होनी चाहिए तो उसके अंदर फिर आपका बोलते हैं ना, आपका ओपिनियन मत लाइए. मैं 20 साल से ये चीज कर रहा हूं तो वो अगर वैसा है मतलब वैसा है, खत्म हो गई उसके बाद. आपने एक बार एक मेंटर को, जैसे कि एक बार एक गुरु बोलिए या मेंटर को, हालांकि मैं खुद को गुरु कभी समझता नहीं हूं, बट एक बार आपने कोई फॉलोअर को आपने ये आत्मसमर्पण कर दिया तो आग बंद करके उसको फॉलो करने का और वो जो बोलता है वो करने का, अगर आपको सक्सेसफुल होना है तो. अगर आपको अनसक्सेसफुल होना है और वही फिर बातों में ही अटके रहना है तो फिर आप मुझे क्रॉस कर सकते हो या फिर कुछ कर सकते हो, बट
कोई कोई चीजें हैं जिसमें मुझे, जैसे कि मैंने पहले भी आपको बोला है, आई हैव अ लिटिल बिट ऑफ मोर एक्सपीरियंस इन दिस, दैट्स वन ऑफ द रीजंस आई हैव बीन डूइंग दिस फॉर 20 इयर्स मैन. मैं आग बंद करके आपको बोल सकता हूँ, मतलब आप मुझे तीन, मतलब मैं मेरी बड़ाई नहीं मार रहा हूँ, इट इज जस्ट अबाउट द सिचुएशन. मैं आप अगर मेरे घर में आके मेरे बेडरूम में आएंगे और 3 बजे मुझे उठ के बताएंगे कि गोपाल इडली, एक प्लेट इडली का कॉस्टिंग कितना पड़ता है, मैं आपको आग बंद करके बता सकता हूँ कि इतना रवा लगेगा, इतना ये लगेगा, उतना वो इडली रवा लगेगा, इतना स्टीम लगेगा, इतना ये लगेगा. सो दैट इज, दैट हैपन्स व्हेन यू गेट टू डू इट. सो यू हैव टू डू दोज थिंग्स. फर्स्टली यू हैव टू गेट आउट ऑफ योर ब्रेन. आपको आपके दिमाग से निकलना है. आप ही आपके दिमाग में शंका लाते हैं या यू गेट योर ओन सस्पिशंस कि अरे मैं नहीं कर पाऊंगा, मुझसे नहीं होगा. अगर आपको सस्पिशन है तो यू हैव टू गेट रीड ऑफ दैट, एंड दैट इज बिकॉज ऑफ दीज पीपल, दीज नेगेटिव पीपल्स एंड ऑल दोज थिंग्स. सो राइट स्ट्रैटेजीज, फर्स्ट इज फॉलो मी, सेकंड इज टेक मैसिव एक्शन, एंड थर्ड इज इम्प्लीमेंट एंड इम्प्रूव. मैं ऐसा नहीं बोलता हूं कि फर्स्ट टाइम में ही आपका जो है वो एकदम सुपर हिट हो जाएगा और 2 महीने में आप 100 रेस्टोरेंट्स के मालिक हो जाओगे. नहीं, यू विल हैव टू एग्जीक्यूट एंड देन यू विल हैव टू इम्प्रोवाइज, एंड देयर इज अ चांस ऑफ इम्प्रोवाइजिंग. डोंट फील जस्ट बिकॉज आई टोल्ड यू दैट सम ऑफ द अदर पीपल हैव फेलियर. लेकिन आप जो बोलते हैं ना, जो आप सीखते हो वो सीखने के बाद उसको ट्विक करके आप इंप्लीमेंट करते हो, उसके बाद आपको सक्सेस मिलता है. सो प्लीज हैव दैट इन माइंड. Unless and until you don't execute, you will not be able to get the right data. You will not be able to get the right things which you require to become successful. So this is the second point. Everybody is here with me. Type yes if everybody is here with me. I hope main thoda fast nahi ja raha hu. Everybody loving it? केपी ने सिर्फ ये एस डाल दिया यार, यस तो लिखो यार. ओके, सो द थर्ड इज डेली फॉलोअप. वंस व्हेन आई टेल यू एंड वंस यू स्टार्ट एंड यू ओपन योर ओन रेस्टोरेंट, उसके बाद फिर आपको डिसिप्लिन्ड फोकस रखना है आपके बिजनेस पे. दूसरा कुछ काम अगर आपको करना है तो फिर आप ये बिजनेस में आने का या नहीं आने का ये आपको सोचना पड़ेगा. सो देर आर अ कपल ऑफ क्वेश्चंस एंड समबडी टोल्ड मी कैन आई डू अ जॉब एंड देन कैन आई ओपन अ बिजनेस. नो, I strictly tell you not to do that. This is a highly cash oriented business. If you are ready for it, come directly. Please don't draw on this thing, please. If you are ready for it, go for it. If you are not ready for it, if you don't have the time, if you don't have the energy, ya aapko job ko pakde rakhna hai, to fir aap job hi karo, fir aap business mein mat aao. Second is intentional satisfaction. You have to have that attitude to serve people in this business. Achha unse baat karna, अच्छा उनको सर्विस देना, आपका दिल अच्छा खुला रखना. एंड थर्ड इज नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन योर फोकस, नेवर कॉम्प्रोमाइज ऑन योर प्रिंसिपल्स. सो सम ऑफ द प्रिंसिपल्स व्हिच आई टेल यू, लाइक आई ऑलवेज टेल देम टू यूज द बेस्ट क्वालिटी इंग्रेडिएंट्स, टू हायर द बेस्ट टैलेंट, तो ये सब चीजें ना, ये चीजों में कॉम्प्रोमाइज अगर करने लगेंगे तो आपका बिजनेस जो आपका जो क्वालिटी है, आपका फूड है, वो डाउन होते जाएगा, एक्सपीरियंस डाउन होते जाएगा, एंड देन प्रोबेबली यू विल एंड अप इन अ डिच. सो मेक श्योर यू फॉलो दीज थ्री थिंग्स, एंड these three are the secrets of a successful restaurateur. Hello, and this is Gopal Kamat. I hope you loved the video and the information which I gave you. Now, for you people who are serious about learning more about the restaurant business, I want you to do three things. First is, once you have watched this video, share it with your friends, share it with all your social media, on your social media network. Second is, comment in the link section about what all you have learned. One thing which I have learned is, once you understand a message or a video and you immediately go down and you type what all things you have learned, you immediately memorize it and seal that information in your mind. So, agar aapne kuch seekha hai, to teen cheeze jo aapne seekhi hai, wo aap niche comment section mein jaake type kijiye. And the third thing which I want you to do is to go and click the link in the description section. I am doing a WhatsApp class always, and those of you who are serious about taking this to the next level, and those who want to learn more about the WhatsApp business, I talk at length about how to have a restaurateur's mindset, how to select your location, how to choose the concept, and how to find the target clientele. So this is a special WhatsApp class for people who are serious about opening a restaurant.
go to the link and sign up immediately. There is a small fee of 99 rupees. This is not free because it is a very, very in-depth knowledge, and I have kept it reasonably so that as many people as much can have advantage of this WhatsApp class. So join the WhatsApp class, share this video and comment in the comment section about the three or four things which you have learned from this video. This is Gopal Kamath signing off. See you in the WhatsApp class and see you in the next video. Bye-bye.